खबर आपको देंगे। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में एक बार फिर बारिश का सिलसिला शुरू हो गया है और एयरपोर्ट, मलिक, गुलशन हदीद में गरज चमक के साथ बारिश। नॉर्थ कराची, सुरजानी टाउन इतराफ में बारिश, जबकि सदर, ओल्ड सिटी एरिया, सिविल अस्पताल के इतराफ में भी बारिश जारी है। नाजमाबाद, साइट एरिया, मंगोपीर रोड और इतराफ में बारिश। ब्रिग रोड अंडरपास पर निकासियात का काम जारी है और कारसाज से ब्रिग रोड जाने वाली सड़क ट्रैफिक के लिए बंद है। शहीद मिल्लत अंडरपास तारिक रोड पर पानी जमा होने के बायस बंद है। तो कराची के मुख्तलिफ इलाकों में एक बार फिर बारिश। एयरपोर्ट, मलिक, गुलशन हदीद में गरज चमक के साथ बारिश और नॉर्थ नाजमाबाद, कराची, सुरजानी टाउन, सदर, ओल्ड सिटी एरिया में भी बारिश एक बार फिर जारी है।